फ्रेंड्स, टेलबोन पेन में सेक्रम का मिसअलाइनमेंट होता है, मतलब सेक्रम रोटेट हो जाता है। जब सेक्रम रोटेट होता है, रोटेशन की वजह से जो पीछे की टेलबोन होती है, हड्डी, वो पीछे की तरफ आती है और उठ जाती है। हम लोग क्या करते हैं, हम जो सेक्रम होता है उसके ऊपर हाथ रख के उसको एडजस्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से जो टेलबोन होती है वो वापस अपनी जगह पे आ जाती है। जो उठी हुई टेलबोन होती है वो वापस बैठ जाती है, जिसकी वजह से जो टेलबोन का पेन होता है वो चला जाता है। आइए अब देखते हैं हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट्स कैसे करते हैं।